हेलो गाइस, वेलकम बैक टू अगेन हाईटेक हब हिंदी यूट्यूब चैनल। मेरा नाम है ध्रुवीन। सो गाइस, आज की इस ब्रांड न्यू वीडियो में बात करने वाले कि हाउ टू फिक्स इंस्टाग्राम नो साउंड इन iOS 16.4 अपडेट। बहुत ही सारे आईफोन एंड आईपैड यूजर्स का कहना है कि iOS 16.4 को अपडेट करने के बाद हमारे इंस्टाग्राम अकाउंट में रील्स या तो स्टोरी में नो साउंड शो हो रहा है। आईफोन यूजर्स का कहना है कि फॉर एग्जाम्पल इंस्टाग्राम ओपन कर लिया, हम वॉल्यूम बटन से एडजस्ट कर ले बट स्टिल यहाँ पे साउंड नहीं आ रहा है। सेम चीज़ यहाँ पे वॉल्यूम बटन को स्टोरी में एडजस्ट करने के बाद भी यहाँ पे साउंड नहीं आ रहा है। आईफोन यूजर्स का कहना है कि इस इश्यू को अपने आईफोन या तो आईपैड की तरफ से कैसे फिक्स करेंगे। सबसे पहला सॉल्यूशन है कि आपको अपने इंस्टाग्राम को लेटेस्ट वर्जन से अपडेट कर लेना होगा। सबसे पहले ऐप स्टोर को ओपन कर लीजिए। ऐप स्टोर को ओपन करने के बाद टॉप कॉर्नर सर्च बार में आपको सर्च करना होगा इंस्टाग्राम। इंस्टाग्राम को सर्च करने के बाद यहाँ पे आपको कोई भी लेटेस्ट वर्जन्स अपडेट मिल जाए तो प्लीज़ उसके ऊपर क्लिक करके आप अपडेट कर लीजिए। जैसे ही आप अपडेट कर लोगे, आपको इंस्टाग्राम को ओपन करके आपको चेक कर लेना है कि आपके इंस्टाग्राम की रील्स या तो स्टोरी में साउंड आ रहा है या नहीं आ रहा है। बहुत ही सारे आईफोन यूजर्स ने ऐसा भी बोला है कि मैंने ऑलरेडी इंस्टाग्राम एप्लीकेशंस को अपडेट कर लिया बट स्टिल वर्क नहीं कर रहा है। iOS 16.4 को अपडेट करने के बाद इंस्टाग्राम में नो साउंड का प्रॉब्लम आपका एप्पल की तरफ से नहीं है बट इंस्टाग्राम का एक बग है। इस बग को फिक्स करने के लिए सबसे पहले आपको अपने इंस्टाग्राम को ओपन कर लेना होगा। ओपन करने के बाद यहाँ पे जो रील्स पे साउंड नहीं आ रहे, उसके राइट हैंड साइड बॉटम पे आपको एक स्पीकर आइकॉन मिल जाता है। यहाँ पे यूजर्स का कहना है कि वॉल्यूम बटन को एडजस्ट करते बट स्टिल वर्क नहीं कर रहा है। यहाँ पे आपको इस बग की वजह से आपको यहाँ पे स्पीकर आइकॉन पे मैन्युअली क्लिक करके आपको साउंड को ऑन ऑफ करना होगा। यहाँ पे सिंपल राइट हैंड साइड बॉटम पे स्पीकर आइकॉन पे क्लिक करोगे, उसके बाद आप स्टोरी भी वॉल्यूम एडजस्ट करोगे तो यहाँ पे स्टोरी का भी साउंड आपको आ जाएगा। यहाँ पे वॉल्यूम बटन से साउंड को एडजस्ट करना और नेक्स्ट अपडेट में फिक्स हो जाएगा। आपको वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक, कमेंट से सब्सक्राइब, आपके फ्रेंड को भी शेयर कर देना ताकि ऐसी अमेजिंग टिप्स एंड ट्रिक्स की वीडियो लाता रहूँगा। थैंक यू सो मच, टेक केयर, बाय बाय।